Ki hal chal undeo, how are you guys? And welcome everyone, all the guys and girls and ladies and gentlemen and everybody else. Right. ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਲਾਈਵ ਹੋਏਗੀ, 10 ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਹੋਣਗੇ। ਅੱਜ ਪਹਿਲੇ 10 ਸਵਾਲ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦੇਂਗੇ, 10 ਸਵਾਲੋ ਕੇ ਜਵਾਬ ਕੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜੋ ਪੇਡ ਸਵਾਲ ਹੈ ਉਸਕੇ ਜਵਾਬ। ਐਜ਼ ਯੂਜੁਅਲ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹਮ ਹਰ ਬਾਰ। ਰਾਈਟ, ਔਰ ਅੱਛੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਇੱਕ ਟੋਪਿਕ ਕੋ ਪਕੜ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਂਗੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਬਈ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਟੋਪਿਕ ਵੀ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਕਵਰ ਹੋ। ਰੈਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਲੈਟਸ ਸਟਾਰਟ ਦ ਸੈਸ਼ਨ ਆਫ ਦ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਇਨ ਦ ਫੈਸ਼ਨ। ਆਲਰਾਈਟ, ਚਲੋ ਅਵਾਜ ਚੈੱਕ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਸਵਾਲ ਕਿਹੜੇ ਆਏ ਆ। ਸਵਾਲ ਕਿਹੜੇ ਆਏ ਆ, ਨੰਬਰ 1 ਸਵਾਲ, ਅਤੇ ਟੋਪ ਚੈਟ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਹਮਕੋ ਲਾਈਵ ਚੈਟ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਦੇਖਣਾ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰ ਟੋਪ ਚੈਟ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਹੈ ਨਹੀਂ? ਸੋ ਲਾਈਵ ਚੈਟ ਮੇਂ 5 ਹੀ ਲੋਕ ਲਾਈਵ ਆਏ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮ ਜਨਤਾ, ਜਨਸੰਖਿਆ ਕਮ ਹੋਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੋ ਗਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਐਨੀਵੇਜ਼, ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਸੋ ਹੈ। ਆਦਿਲ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਜੀ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੈ, ਸਰ ਅਰੇ ਉੱਪਰ ਮਤ ਜਾਓ ਭਈਆ ਕੁਛ, ਹਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਉੱਪਰ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ, ਹਮੇ ਹੋਤਾ ਹੈ ਦਿੱਕਤ। ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੇ ਬਾਅਦ ਕਾਰਬਸ ਖਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸੁਬਹਾ ਔਰ ਦਿਨ ਮੇਂ ਹਮ ਆਪਣੀ ਕਾਰਬਸ ਕੀ ਇਨਟੇਕ ਪੂਰੀ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ? ਆਈ ਐਮ ਡੂਇੰਗ ਫੈਟ ਲੋਸ। ਨਹੀਂ ਜਨਾਬ, ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੇ ਬਾਅਦ ਕਾਰਬਸ ਖਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਟਸ ਨੋਟ ਸਮਥਿੰਗ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਕੰਪਲਸਰੀ। ਦੇਖੀਏ, ਪੂਰੇ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਕੋ ਬਿਨਾਂ ਕਾਰਬਸ ਕੇ ਵੀ ਆਪ ਜੀ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਬਿਨਾਂ ਕਾਰਬਸ ਕੇ ਵੀ ਆਪ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਬੋਡੀ ਬਣਾ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਕੋ ਐਨਰਜੀ ਚਾਹੀਏ, ਔਰ ਜਬ ਆਪ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਬੇਸਿਕ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਆਪਣੇ ਐਨਰਜੀ ਸਟੋਰ ਯਾਨੀ ਕਾਰਬੋਹਾਈਡਰੇਟ ਕੇ ਸਟੋਰ ਜੋ ਕਿ ਇਨ ਦ ਫਾਰਮ ਆਫ ਗਲਾਈਕੋਜਨ ਸਟੋਰ ਹੋਤੇ ਆਪਣੇ ਮਸਲ ਮੇਂ ਆਪਣੇ ਲਿਵਰ ਮੇਂ ਔਰ ਜੋ ਖੂਨ ਮੇਂ ਕਾਰਬੋਹਾਈਡਰੇਟ ਹੋਤੇ ਉਨਕੋ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਲੇਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਮੇਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕਾਰਬਸ ਜੋ ਹੈ ਕਮ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਰੀਰ ਜ਼ੀਰੋ ਨਹੀਂ ਕਰ ਦੇਤਾ ਕਾਰਬਸ ਕਭੀ ਵੀ। ਰਾਈਟ, ਸਰੀਰ ਕਾ ਇੱਕ ਹੀ ਕਾਮ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਕਾਰਬਸ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ ਕਮ ਹੋ ਜਾਤੇ ਨੇ, ਸ਼ੂਗਰ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਲੋ, ਤੋ ਵੋ ਸ਼ੂਗਰ ਬਣਾਏਗਾ। ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬੋਲੇਗਾ ਓਕੇ ਚਲੋ ਐਸਾ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਸ਼ੂਗਰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਤੇ, ਇਸ ਆਦਮੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੀਆ, ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਖਾਇਆ, ਐਸਾ ਕਰੋ ਸ਼ੂਗਰ ਖਤਮ ਕਰੋ। ਨਹੀਂ, ਜੈਸੀ ਸ਼ੂਗਰ ਆਪਕੀ 60-70 ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਓਗੇ, ਵੈਸੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਓਗੇ, ਇਸ ਲਈ ਸਰੀਰ ਕਿਆ ਕਰੇਗਾ, ਜੈਸੇ ਜੈਸੇ ਆਪਕੇ ਕਾਰਬਸ ਕਮ ਹੈ ਆਪਕਾ ਗਲਾਈਕੋਜਨ ਖਤਮ ਹੋਣੇ ਲੱਗੇਗਾ, ਫੈਟ ਯੂਜ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇਗਾ। ਤੋ ਦੈਟਸ ਦ ਪੁਆਇੰਟ, ਅਗਰ ਫੈਟ ਲੋਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੋ ਆਪ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੇ ਬਾਅਦ ਤੁਰੰਤ ਕਾਰਬਸ ਨਾ ਖਾਏ, ਰਾਈਟ, ਨਾ ਖਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਸਮੇਂ ਆਪਕਾ ਫੈਟ ਯੂਜ਼ ਹੋਗਾ, ਫੈਟ ਯੂਜ਼ ਹੋਗਾ, ਉਸਮੇਂ ਵੀ ਐਨਰਜੀ ਬਰਨ ਹੋਗੀ, ਆਪਕੋ ਚਾਹੀਏ ਪਾਣੀ। ਦੇਖੋ, ਬੇਸਿਕ ਸਮਝਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪਣੇ ਕੈਸੇ ਬਣੇਗੀ ਬੋਡੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇਖੀਏ ਤੋ ਆਪ ਸਮਝਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇ, ਓਕੇ? ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਆਵਸ਼ਕਤਾ ਜਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਪਲਸਰੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੇ ਬਾਅਦ ਕਾਰਬ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਜੈਸਾ ਮੈਨੇ ਬਤਾਇਆ, ਆਪ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਦਿਨ ਕਾ ਕਾਰਬ ਇਨਟੇਕ ਕਮ ਰੱਖੇਂਗੇ ਤੋ ਹੀ ਆਪਕਾ ਫੈਟ ਲੋਸ ਹੋਗਾ। ਬਾਕੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਫੈਕਟਰ ਪਲੇ ਕਰਤੇ ਔਰ ਉਨਕੇ ਲਈ ਆਪਕੋ ਦੇਖਣਾ ਹੋਗਾ ਹਮਾਰਾ ਸੀਰੀਜ਼ ਕੈਸੇ ਬਣੇਗੀ ਬੋਡੀ ਔਰ ਸਾਇੰਸ ਆਫ ਸਪਲੀਮੈਂਟਸ ਔਰ ਸਾਇੰਸ ਆਫ ਨਿਊਟ੍ਰੀਸ਼ਨ। ਰਾਈਟ, ਯਹੀ ਸਭ ਟੋਪਿਕਸ ਡਾਕਟਰ ਪਰਮ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੇ ਸਾਥ ਟਾਈਪ ਕਰੀਏ, ਆਪਕੋ ਵੀਡੀਓ ਮਿਲ ਜਾਏਗੇ, ਸਮਝੇ? ਮੋਹਿਤ ਜੀ ਔਰ ਕਸ਼ਯਪ, ਮੋਹਿਤ ਕਸ਼ਯਪ, ਸਰ ਯੂ ਆਲਵੇਜ਼ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪਸ ਐਂਡ ਟੈਸਟ, ਬਟ ਵਾਟ ਆਲ ਟੈਸਟ ਸ਼ੁਡ ਵੀ ਇੰਕਲੂਡ ਇਨ ਆਰ ਕੰਪਲੀਟ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਐਂਡ ਐਟ ਵਾਟ ਇੰਟਰਵਲ ਸ਼ੁਡ ਵੀ ਰਿਪੀਟ? ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਕੁਐਸਚਨ ਮੋਹਿਤ ਜੀ, ਔਰ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇਸੀ ਵੀਡੀਓ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮ ਇੱਕ ਵੋ ਕਰੇਂਗੇ, ਕਿਆ ਕਰੇਂਗੇ, ਵੀਡੀਓ ਕਰੇਂਗੇ ਹਮਾਰੇ FAQ ਚੈਨਲ ਕੇ ਇਸੀ ਚੈਨਲ ਪੇ ਕਰ ਦੇਂਗੇ, ਅਗਰ ਆਪ ਚਾਹੋਗੇ ਤੋ, ਬੇਸਿਕ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਬਤਾਨੇ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਏਜ ਸੈਕਸ਼ਨ ਮੇਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਟੈਸਟ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਇੱਕ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਰਿਕਮੈਂਡੇਡ ਜੋ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਹੋਤਾ ਹੈ ਵੋ ਕੰਪਲੀਟ ਅਪ ਟੂ ਬੋਡੀ ਟੂ ਨੀਚੇ, ਉੱਪਰ ਸੇ ਨੀਚੇ ਤੱਕ ਚੈੱਕਅਪ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਬਾਤ ਸਮਝੋ ਕਿ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਕਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਸਿਰਫ ਟੈਸਟ ਕਰਾਓ, ਸੋਰੀ, ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਓ, ਵੋ ਡਾਕਟਰ ਆਪਕੋ ਹੈਡ ਟੂ ਟੋ ਐਗਜ਼ਾਮਿਨ ਕਰੇ, ਹੈਡ ਟੂ ਟੋ ਸਰ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਪੈਰ ਤੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਿਨ ਕਰੇ ਕਿ ਕਹਾਂ ਕਹਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਖੜੀ ਹੈ, ਔਰ ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਟੈਸਟ ਕਰਾਏ। ਰਾਈਟ, ਕੋਈ ਵੀ ਫਿਕਸ ਟੈਸਟ ਉਹ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਨਹੀਂ ਬੋਲਤੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਇੰਡੀਆ ਮੇਂ ਪਾਗਲਪਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ, ਵੋ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ, ਹਾਰਟ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ, ਲਾਟ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ, ਸਿਟੀਜ਼ਨ, ਓਵਰ ਸਿਟੀਜ਼ਨ, ਇਹ ਸਿਟੀਜ਼ਨ, ਸੀਨੀਅਰ ਸਿਟੀਜ਼ਨ, ਫੀਮੇਲ, ਚਾਈਲਡ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਕੇ ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਵੇਚਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਲੋਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਨਕੋ, ਸਿਰਫ ਪੈਸੇ ਕਮਾਉਣਾ ਹੈ, ਆਪਕੋ ਪੈਸੇ ਖਰਚੇ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸੋ ਕਾਇਦਾ ਸਮਝੀ, ਹੈਲਥ ਚੈੱਕਅਪ ਜੋ ਹੈ ਆਪਕੋ ਕਿਆ ਟੈਸਟ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਨੌਲੇਜ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰੇਗਾ, ਉਸ ਏਜ ਕੇ ਉੱਪਰ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰੇਗਾ, ਨਾ ਕਿ ਕੋਈ ਡਿਫਾਈਨਡ ਚੀਜ਼। ਹਰ ਏਜ ਮੇਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਆਪਕੇ ਰਹਿਣਾ ਸਹਿਣਾ ਉਸਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਅਲੱਗ ਰਿਸਕ ਫੈਕਟਰ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਆਪਕਾ
अगर आप इंडिया में हैं उसके हिसाब से अलग टेस्ट, बाहर है उसके हिसाब से अलग टेस्ट होते हैं, थोड़े बहुत वेरिएशन आर इम्पॉर्टेंट, बाकी कराने के लिए पूरे दुनिया भर के टेस्ट करा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सो वो हम बताएंगे कितना इंटरवल में, वो भी डॉक्टर बताएगा, नॉर्मली साल या दो साल में होना चाहिए। मैं शाम में एक्सरसाइज करता हूँ, करो भैया, बहुत अच्छी बात है। अच्छा आदिल अंसारी, इम्तियाज जी, शाम करो सुबह करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता भैया, आपके शरीर को ये डिफरेंशिएशन नहीं है कि सुबह एक्सरसाइज करो शाम एक्सरसाइज करो, उसके लिए ये डिफरेंशिएशन है कि आप एक्सरसाइज के बाद काम पे जा रहे हो और एक्सरसाइज और काम कर रहे हो, सीढ़ी चढ़ रहे हो, दौड़ भाग रहे हो, स्ट्रेस ले रहे हो या रेस्ट कर रहे हो, आपके शरीर को रेस्ट चाहिए एक्सरसाइज के बाद अगर आपको मसल ग्रो करनी है। अगर आपको मसल ग्रो नहीं करनी तो जो मर्जी करो, समझ लो जो मर्जी करो, आपको तो फैट लॉस करना है, जो मर्जी करो, जब मर्जी एक्सरसाइज करो, सुबह दोपहर शाम रात, रात को 2 बजे, दोपहर को 3 बजे, डजंट मैटर। सर क्या हम फैट लॉस कर सकते हैं विथ मसल गेन? देखिए ऐसा है, आप मसल पहले बचाएंगे फिर फैट लॉस। फैट लॉस विथ मसल गेन इज अ वेरी क्रिटिकल टॉपिक। आपका कभी भी एक टाइम पे एक साथ दोनों चीज़ नहीं होगी, हमने कई बार बताया। जिस समय आपकी आपके बॉडी में ग्लूकोज कम है, जब ग्लूकोज खत्म हुआ, ग्लाइकोजन यूज खत्म हुआ, ग्लाइकोजन स्टोर खत्म हुआ और कम हुआ, ग्लूकोज कम हुआ, तो आपकी बॉडी सीधा ग्लूकोज बनाना शुरू करेगी, उसके लिए वो ज़्यादातर फैट इस्तेमाल करेगी, थोड़ा सा प्रोटीन इस्तेमाल करेगी, प्रोटीन इस्तेमाल होगा तो मसल लॉस हो रहा है, राइट? सो पतले होते हुए मसल लॉस होना चाहिए। तो यही चीज़ रोज़ होगी तो प्रॉब्लम होगी। अब मसल को बचाना है, मसल को बचाने के लिए यू नीड इनफ प्रोटीन्स इन द बॉडी। अगर आपके बॉडी में इनफ प्रोटीन अमाइनो एसिड होंगे तो वो अमाइनो एसिड यूज हो जाएंगे यही काम में ग्लूकोज बनाने के लिए, और थोड़ी बहुत मसल बच जाएगी, है कि नहीं? अब उस बीच किसी ना किसी दिन तो कार्ब खाओगे, कार्ब लोडिंग करोगे, जो कार्ब किसी दिन खाओगे उस दिन क्या होगा, मसल ग्रो होगी, क्योंकि उस दिन उसके पास प्रॉपर कार्ब, एक बार कार्ब बन गए, फैट से बने चाहे उससे बने, फिर उसके बाद वो मसल रिकवर होना शुरू होगी, फिर मसल ग्रो होगी। तो ये दोनों साइमल्टेनियसली अलग अलग टाइम पे चलेंगे लेकिन एक साथ नहीं। सो लेकिन आप अगर एक हफ्ते का पीरियड देखोगे तो दोनों साथ में हो सकते हैं। ये समझने वाली बात है, समझ आ रही है? आई होप सो, नहीं तो इस पर एक बार वीडियो बनाना पड़ेगा। कितना मिसकंसेप्शन है लोगों को, कितना का करे। शबाना आवान, मतलब शबाना आजमी यार, सबाना जी का ड्राई स्काल्प है। ड्राई स्काल्प मतलब सर बिल्कुल सूखा बंजर। सूखा बंजर में सबसे पहला काम है अपने पानी का इंटेक बढ़ाइए, तेल मालिश करिए, राइट? बेसिक तो पहले ठीक करिए और उसके बाद में एक बार हेल्थ चेकअप कराइए। कई बार प्रॉब्लम होती है सोरियोसिस, प्रॉब्लम होती है फंगल इन्फेक्शन, प्रॉब्लम होती है वो चीज़ वहाँ पर इन्फेक्शन है, दैट इज मेकिंग योर स्काल्प ड्राई। सो आपके केस में क्या है ये हमें ना ही पता। आप पहले बेसिक क्लियर करिए कि 3 से 4 लीटर पानी पीना शुरू करिए, वाइटामिन से एक बार लेने शुरू करिए, हेल्थ चेकअप करा लो और तेल मालिश रोज करो, रोज नहाने से पहले तेल, रोज सर नहाओ, कोई बात नहीं, पानी से नहाओ ना कि शैम्पू से, रोज रोज नहीं, हफ्ते में एक दो बार शैम्पू लगाओ बस, बाकी टाइम पानी से नहाओ, बढ़िया। ओके, अमनदीप जी का क्वेश्चन चला गया न थल्ले। अमन जी सर, श्री सत श्री अकाल जी, अमन जी SSA, माय फ्रेंड्स टेस्टोस्टेरोन लेवल इज 216 एंड इज 32, सम प्रॉब्लम इन इरेक्शन, व्हाट शुड ही डू? अमनदीप जी पहले तो ये बताओ आपके फ्रेंड ने आपको ये सब क्यों बताया और आपका फ्रेंड क्यों नहीं आया? एनीवेज, इट डजंट हैव टू बी लाइक दैट, ठीक है, डोंट वरी। आप ऐसा करिए, 216 टेस्टोस्टेरोन और इरेक्शन प्रॉब्लम आ सकता है, इसके लिए कंप्लीट पिक्चर देखनी पड़ती है, ठीक है? ये टेस्टोस्टेरोन कैसे बढ़ाना वाले वीडियो देखो, वो बढ़ाओ, नेचुरल तरीके से बढ़ जाएंगे, फिक्र मत करो, ठीक है? और इरेक्शन प्रॉब्लम उससे ठीक होगा अगर टेस्टोस्टेरोन बढ़ जाएगा, अगर नहीं बढ़ता है तो उसकी मेडिसिन आती है, वो मेडिसिन एंडोक्रिनोलॉजिस्ट देते हैं। सो यहाँ मैं मेडिसिन नहीं बता पाऊंगा, नेचुरल टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने के लिए क्या करना है फुल डिटेल वीडियो ऑलरेडी है, उसमें कोई डाउट है तो वो पूछो, बात समझे? टेस्टोस्टेरोन वाला वीडियो देखो। अच्छा, फाइनली इन टॉप 10 एंड स्टिल यू कुडंट गेट अ गुड काइंड ऑफ आंसर, आई अंडरस्टैंड, बट देन मैं यहाँ पे क्या बताऊँ आपको, टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने के या कम करने के बहुत सारे चीज़ें हैं, देर आर 10 थिंग्स, 10 चीज़ें हैं जो टेस्टोस्टेरोन कम करती हैं, 10 चीज़ें हैं जो बढ़ाती हैं, वो 10 चीज़ें करो, वो 10 चीज़ें मत करो, आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ने लगेगा, या इट्स इन योर हैंड। आप जितने फिट होंगे उतना आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ेगा, आप जितने इंटरेस्टेड होंगे उतना टेस्टोस्टेरोन बढ़ेगा, इंटरेस्टेड सेक्स में नहीं, इंटरेस्टेड लाइफ में, इन द मतलब वो काम करना है थोड़ा जोश से करो, राइट? जोश चाहिए शरीर के अंदर, आपके डल रहेंगे, डिप्रेस रहेंगे, टेस्टोस्टेरोन कम रहेगा,
समझ रहे हैं बात को? तो इसलिए सिर्फ टेस्टोस्टेरोन वाला वीडियो देखो, उसमें 10 गुना ज्यादा नॉलेज है इसी बात की, ओके? एंड आई अंडरस्टैंड, देखो अगर इसमें दिक्कत होती है आपको कुछ नहीं करना है, कंसल्ट करना है ऑनलाइन हमें, उसमें हम आपको वो प्लान लिख के देंगे, बाकी वो प्लान वहाँ पड़ा हुआ है, वो ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी फ्री में दिखा, आप बस वो पॉइंट्स लिखो और फॉलो करो, नो बिग डील, राइट? नहीं तो आप 08039658982 कॉल करो और उनसे मुझसे कंसल्ट कर लो, राइट? सर आई एम 23 मेल, माई हस्बैंड, माई हैंड्स ऑलवेज कोल्ड, कोल्ड हेल्थ ट्रांजर तोमर, कोल्ड हेल्थ आर कोल्ड हैंड, बहुत से अजीब तरीके से बीमारियों, रेनर्स फिनोमिना हो सकता है किसी का, रेनर्स फिनोमिना का मतलब क्या होता है कि कुदरती आपके हाथ में जाने वाली खून की नसें थोड़ी सी पतली हैं तो उस वजह से आपके हाथ जो है ठंडे रहते हैं, या हो सकता है आप बहुत ज़्यादा सिगरेट बीड़ी पीते हो, पी चुके हो साल दो साल में, इसलिए वो वैसे कॉन्स्ट्रिक्शन में गई, ठंड के मौसम में ऐसी कोल्ड रहती हैं, कईयों के कोल्ड है, कईयों के ज़्यादा वार्म है, कईयों के ज़्यादा पसीना आता है, दैट इज़ अ वेरिएशन, नेचुरल वेरिएशन, ना उससे जान जाती है ना आपको चिंता करनी है, भूल जाओ, खुश रहो, टेंशन मत लो, ठीक है? एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज विल इंक्रीज, क्या कर सकते हो आप, चलो ठीक है, आप करना ही चाहते हो मैं समझता हूँ, एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज विल इंक्रीज द ब्लड फ्लो इन योर हैंड्स, राइट? हैंड्स का ब्लड फ्लो बढ़ाओ, हैंड्स की मूवमेंट करो, वो वाला ले लो एक्सरसाइज, वो दबाने वाला क्या बोलते उसको, आई नो आइडिया क्या बोलते उसको, कोलेस्ट्रॉल को कम कैसे करें, रनिंग करे करते हुए थक जाता हूँ, सी कोलेस्ट्रॉल रनिंग करते हुए थक सब जाते हैं, मैं भी थक जाता हूँ, मुझसे नहीं होती रनिंग सीरियसली, तो लेकिन क्या करना है, देखो इंटरमीटेंट रनिंग करो, इंटरमीटेंट रनिंग यानी अगर आप 10 कदम चल रहे हो, आपको पता है भी 10 कदम या 10 तो छोड़ो 100 मीटर चल रहे हो, आपको पता है 100 मीटर चलने में आपको कितना टाइम लगेगा, वो दौड़ जाओ, उसमें तो दौड़ सकते हो, है कि नहीं? उतना दौड़ने में कोई नहीं थकता, लेकिन वो लगातार बोलोगे भाई मुझे 2 किलोमीटर दौड़ना है, तब थक जाओगे, है ना? एक दो फ्लोर सीढ़ी चढ़ के दौड़ के चढ़ने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन वही आप 10 फ्लोर चढ़ने को बोलोगे थक जाओगे, तो क्या आप एक फ्लोर भी दौड़ के चढ़ते हो? चढ़ो, चढ़ सकते हो तो चढ़ो, अब अगर आपकी हेल्थ अलाउ करती है, सो ये छोटी छोटी चीज़ों में एक्टिवनेस दिखाने से आपका कोलेस्ट्रॉल कम होगा, तला चिकनाई वाला कम खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होगा, दूध से मलाई निकाल देने से कोलेस्ट्रॉल कम होगा, ये सब चीज़ों से कोलेस्ट्रॉल कम होगा। और हनी बिजलानी जी का पहला सवाल आया है, पेड सवाल, जिसका नाम है, जिसका क्वेश्चन है, जिनका क्वेश्चन है, सोडियम इनटेक फॉर फैट लॉस एंड शुड वी टेक एल-कार्निटिन? फैट लॉस के लिए एल-कार्निटिन की जरूरत नहीं है, अगर फैट लॉस करते हुए आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस हो रही है तब आप एल-कार्निटिन ले सकते हो, वीकनेस के लिए, फैट लॉस के लिए एल-कार्निटिन का काम नहीं है, वीकनेस के लिए ले सकते हैं। और क्या सोडियम इंटेक, सोडियम इंटेक आपको कम रखना होता है, 1500-1600 सोडियम पे मेरा अलग से, नमक पे फुल डिटेल वीडियो है, 1600 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से आपको नमक कम से कम लेना है, दैट इज़ द मिनिमम रिक्वायरमेंट लो सॉल्ट डाइट में। और उसके लिए आप जाके गिन देख सकते हो हमारा सॉल्ट वाला वीडियो, नमक बाय डॉक्टर एजुकेशन या सॉल्ट बाय डॉक्टर एजुकेशन टाइप करोगे यूट्यूब पे मिल जाएगा वीडियो। ऑलराइट, तो ये हुआ पेड सवाल बिजलानी जी का। और रजत शर्मा जी पूछ रहे हैं, कैन वी टेक एल-कार्निटिन और कार्निसोल टैबलेट ऑन अ डेली बेसिस फॉर फैट लॉस एंड डज फ्रूट शुगर इंक्रीज द फैट लेवल्स? अच्छा, दो सवाल एक में है, क्या बोलते हैं इसको, तुम चालाकी कर रहे हो, मैं ऑलरेडी एल-कार्निटिन के बारे में बता चुका हूँ और एल-कार्निटिन पे एक अलग से वीडियो भी आएगा, सो एल-कार्निटिन आप फैट लॉस के लिए मत लीजिए, पागलपन है, वो सिर्फ आपके शरीर की एनर्जी बढ़ाता है, अगर ऑलरेडी आप एनर्जेटिक हो सकते हो मन से, देखो हो सकते हैं यार, अगर आपको फील हो रहा है थोड़ा सा फील हो रहा है, एक बोलूंगा एक इंसान अपने आप को जोश दिला सकता है, चाय पी सकता है, कॉफी पी सकता है, इनसे हो रहा है तो खाए कार्निटिन, राइट? हा बाबा, ठीक है, दैट्स द पॉइंट, दूध पीना पैंदा है, दूध। एनीवेज, कैन वी टेक फ्रूट शुगर? फ्रूट शुगर भी बिल्कुल फैट लेवल बढ़ाता है भैया, फ्रूट शुगर हो या नॉर्मल शुगर हो, वो अंदर जाके ग्लाइकोजन बनाएगा, राइट? फ्रूट शुगर, फ्रुक्टोस ब्लड में जाके ब्लड शुगर नहीं बढ़ाता, वो डायरेक्ट लिवर में जाके ग्लाइकोजन बनाता है, फिर वो ग्लाइकोजन से शुगर बन सकती है, समझ रहे हो? इसलिए जब आप फ्रूट ज़्यादा खाते हो और फिर शुगर टेस्ट करते हो तो शुगर लो आता है, लोग बोलते हैं फ्रूट खाओ, फ्रूट खाओ, फ्रूट खाओ, कोई दिक्कत नहीं है, रोटी कम खाओ, फ्रूट ज़्यादा खाओ, रोटी में ज़्यादा शुगर है एज़ कम्पेयर टू फ्रूट, चाहे मीठे से मीठा फ्रूट हो, रोटी में उससे ज़्यादा है, एक्सेप्ट डेट्स, खजूर बहुत मीठी चीज़ होती है, खजूर में शुगर बहुत ज़्यादा है, तो खजूर कम खाओ, सो कम खाओ, ज़्यादा खाओ डिपेंड अपॉन द पोर्शन, पोर्शन कंट्रोल ही दुनिया की सबसे बड़ी सच्चाई है, सब कुछ खा सकते हो, पोर्शन कंट्रोल करो, कौन सा ज़्यादा कौन सा कम, ये दिमाग अगर आ गया, ये नॉलेज आ गई, तो दुनिया दूर नहीं, कुछ भी दूर नहीं, फैट लॉस भी दूर नहीं, ठीक है?
और शरीर को याद रखो, हर शरीर जो है एडजस्ट कर लेता है, जो भी चीज़ करने लगोगे कुछ दिनों में कुछ महीनों में एडजस्ट कर लेगा शरीर, फिर यू हैव टू गिव इट अ चेंज, चेंज करता रहना पड़ेगा, प्रोग्रेसिव ओवरलोड, प्रोग्रेसिव चेंज, इसके इससे बड़ी कोई सच्चाई नहीं है जनाब, ठीक है। आई होप समझ आ रही बात। शुभम शर्मा, देर इज इंटेंस इचिंग इन माई हेड एंड ऑन द फेस, वॉट एवर आई डू फिजिकल एक्टिविटी लाइक डांस एक्सरसाइज एंड फास्ट वॉकिंग, when heat produced by body with this activity I feel to scratch my head. ये कई बार होता है dry scalp में, अगर आपकी body बहुत ही ज़्यादा dry है so क्या होगा कि एक dry skin बहुत ज़्यादा sensitive होती है किसी भी तरीके के stimulation से, exercise में जब जैसे ही वहाँ blood flow बढ़ने लगता है, मान के चलो एक बंजर ज़मीन है और नीचे से मान लो पानी आ रहा है तो कड़ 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 क्रैक हो रही है, वो तो क्रैक हो रहा है तो आपको खुजली हो रही है, क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये कर रहा है, तो लाल सा हो जाएगा लेकिन क्रैक होगा, वो लाल होगा थोड़ा सा लेकिन दैट्स द पॉइंट। तो पहले अपना पानी का इंटेक बढ़ाओ, उस स्किन को सॉफ्ट करो, उस स्किन को हेल्दी करो, दिस इज अ साइन ऑफ अनहेल्दी स्किन, बेसिक राइट। बाकी हाँ जरूर अनहेल्दी स्किन है तो डिजीज स्किन भी हो सकती है आपको, फंगल इन्फेक्शन से लेके अर्टिकेरिया, एलर्जिक रिएक्शन, इस तरह के डर्मेटाइटिस, ये सब चीज़ें ओवर द हेड हो सकती है कि भैया उसके उसका भी कुछ कंपोनेंट है, वो तो स्किन देख के समझ आएगा, लेकिन आप बेसिक समझो पहले। तो पहला क्या करो, पहले देखो पानी कितना पी रहे हो, 3 से 4 लीटर पानी पियो, मॉइस्चराइजर लगाओ दिन में 2 बार, साबुन यूज़ करना बंद करो, बॉडी लोशन पे आ जाओ, बॉडी लोशन से नहाओ, साबुन मॉइस्चराइजर दिन में 2 बार यूज़ करो और ये सब चीज़ें करो। इसके अलावा अगर खुजली के साथ आपको कुछ रैश भी लग रहा है, कुछ फंगल जैसा लग रहा है, कुछ डार्कनिंग लग रहा है, तो गो एंड शो टू अ डर्मेटोलॉजिस्ट, है क्या फंगल इन्फेक्शन, क्योंकि ये माथे की, फेस की और सारे हाथ पैर की सब जगह की बात है, इट्स पॉसिबल सिर्फ ड्राइनेस हो, इट्स पॉसिबल थोड़ा बहुत फंगल इन्फेक्शन, इन दैट केस कोई शैम्पू आपको एंटी फंगल दे सकते हैं, कोई बॉडी वॉश दे सकते हो, कि सारे शरीर पे कितना लोशन लगाओगे, कितनी क्रीम लगाओगे, बात समझे। सो इसलिए इट डिपेंड्स, समझे। फिर कई लोगों के वीडियो देख के या ये बात समझ के सोचते हैं यार मैंने क्यों नहीं सोचा ये सब बेसिक्स है। एनीवेज सोचो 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 माधवी जी, एनी अदर टिप फॉर जीईआरडी पेशेंट अपार्ट फ्रॉम टेकिंग शॉर्ट मील्स? All right, good question. We can give that. We can give a lot of tips for GERD patients. First tip is short, small, frequent meals. Second tip is पानी जो है खाना के 1 घंटा पहले 2 घंटे के बाद, खाने के बीच में लिक्विड या पानी कम पीना है। नंबर थर्ड इज एक साथ, obviously short, frequent मतलब ये है कि कम खाना खाना है। चौथी चीज़ है कि आपको लेटना नहीं है खाने के बाद 1 घंटे तक, कोशिश करिए 1 से 2 घंटे इरेक्ट रहना है, इससे या तो बैठिए, लेटो मत, सीधा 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 रहना है ताकि वो ऊपर आने के लिए उसको क्या बोलते हैं, रेजिस्ट करे आपकी क्या बोलते हैं इसको, ग्रेविटी। और यस, थोड़ा सा एसिड, सिट्रिक एसिड या एसिटिक एसिड इज गुड फॉर दैट। सो आप सलाद खाइए, सलाद के ऊपर नमक निचोड़ दो या विनेगर डाल दो थोड़ा सा, एप्पल साइडर वाला या नॉर्मल वाला विनेगर, दीज ऑल्सो थिंग्स आर लुकिंग टू हेल्प, मेक हेल्प हो रही है इससे कई लोगों की, तो खा के देख लो। एसिडिटी अलग है और ये अलग है, लेकिन इसलिए इसको पीना अलग से नहीं, इसको सलाद पे डाल के खाओ, सलाद में डाल के थोड़ा सा खाओ, जो भी सलाद आप खाते हो, ठीक है। सेकेंड डोनेशन आया है पंकज मंकर जी के लिए, थैंक यू सो मच मिस्टर पंकज, और आपका धन्यवाद, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिए, 10 सवाल हो गए क्या, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 हो गए, 1-2 और ले लेते, चलो खुश रहो, कोई बात नहीं। अबाउट HIV क्योर, HIV है आपको तो फिर आपको दवा लेनी पड़ेगी। HIV क्योर, वायरस है भैया, वायरस क्योर नहीं होता, वायरस कंट्रोल होता है, वायरस इरेडिकेट होता है, वायरस को आपकी बॉडी खुद मारती है। एंटी रेट्रोवायरल दवाइयाँ, HIV के बारे में वीडियो ज़रूर बनाएंगे, डोंट वरी, लेकिन अभी HIV के बारे में ऑलरेडी रिसर्च चल ही रहा है, तो अभी ये भी श्योर नहीं है कि HIV एक्चुअली में कोई बीमारी भी है या नहीं, मतलब श्योर तो है HIV इज़ एन इन्फेक्शन, बट वो हमेशा एड्स में तब्दील नहीं होगी, वो दोनों अलग है, HIV और एड्स दोनों अलग चीज़ें हैं, ये पक्की बात है, ठीक है। और HIV की दवाइयों से साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, लेकिन इतने नहीं कि जितना कई लोग यूट्यूब चैनल पर उठा उठा के फेंक फेंक के मारते हैं आपके सर पे। बड़ा चढ़ा के लोग बहुत बोलते हैं, जैसे हर टीवी सीरियल भी नहीं होता, क्या क्या क्या, हाँ नहीं सच्ची, इसने किया अच्छा। सर
आफ्टर वर्कआउट्स फॉर गेनिंग मसल कार्ब्स का बेस्ट हेल्दी सोर्स क्या है, लेना चाहिए और कितना फॉर गेनिंग मसल? यार इफ इट इज ग्लूकोज, लोग कहते हैं ग्लूकोज सी शुगर हो, ग्लूकोज से शुगर होती है फ्यूचर में, इज इट सेफ? यार साकिब जी, जब बेसिक की बात करते हैं तो बेसिक का मतलब ही ये है कि आपको समझना चाहिए कि अल्टीमेटली कुछ भी खाओगे उसमें अगर कार्बोहाइड्रेट और टूट टाट के ग्लूकोज ही बनना है, वो या तो टूट टाट के आपका शरीर थोड़ी सी मेहनत करेगा उसको तोड़ने में, या आप टूटी हुई चीज़ दे दोगे। तो ये क्या से बात होगी कि बेस्ट सोर्स क्या है? बेस्ट सोर्स नहीं देखना होता, आपको देखना होता क्वांटिटी कितनी चाहिए आपको। आपको ये देखना, अगर आपको फटाफट बहुत ही ज़्यादा तुरंत एकदम ग्लूकोज एनर्जी चाहिए तो आप प्योर सिंपल ग्लूकोज ले सकते हो, ग्लूकोन डी ले सकते हो, नहीं उससे शुगर नहीं हो जाती। शुगर होती है ओवरऑल, अगर दिन भर में आपके अंदर जाने वाली शुगर बहुत ज्यादा है तो, अगर आपके ग्लाइकोजन स्टोर भरे हैं फिर भी आप ग्लूकोज भरे जा रहे हो तो ये फर्क नहीं पड़ता। अब मान लो आपका शरीर में जो स्टोरेज है वो एक गराज के जैसे है, और गराज में ग्लूकोज जो है वो एक बड़ा ट्रक है जिसमें सामान एक साथ आ जाता है, और दूसरे तरीके से एक रिक्शा है जिसमें सामान 10 बार आएगा धीरे धीरे आएगा, धीरे धीरे भरेगा। तो या आप धीरे धीरे भरोगे तो समय लगेगा धीरे धीरे भरने में, लेकिन वो ओवरलोड होने में टाइम लगेगा। 10 बार ट्रक आ जाएगा तो 10 बार ट्रक एकदम से भर देगा, और फिर जब एक्स्ट्रा सामान बाहर पड़ा रहेगा इट विल रॉट, खराब हो जाएगा। वैसे ही एक्स्ट्रा सामान जब आपके शरीर में जाएगा तो वो फैट बनाएगा, मोटे होंगे, डायबिटीज होंगे, उल्टी सीधी चीज़ें होगी। एक बहुत सिंपल सी चीज़ें, इसमें कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लॉजिक नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है। क्या खाना चाहिए, लोग हमेशा ये सोचते हैं, और 25,000 लोग अपनी डाइट बना बना के सर डेली का डाइट बता, अरे भैया बेसिक्स बता रहे हैं आपको कि ये भी खा सकते हो, वो भी खा सकते हो, वो भी खा सकते हो, कितना खा सकते हो, उसमें किसमें कितनी शुगर है, साइंस ऑफ न्यूट्रिशन वो भी बना दिया। साइंस ऑफ न्यूट्रिशन में किसमें कितनी शुगर, किसमें कितना प्रोटीन, किसमें कितना फैट, सब लिखा हुआ, जाके देखो, राइट? फिर डिसाइड करो भाई मेरे पास क्या है। लोग कहते हैं सर सस्ती डाइट बताओ, सस्ती डाइट ये नहीं होती कि बाजार में क्या सस्ता मिलता है, नहीं, सस्ती डाइट वो है जो आपके घर में ऑलरेडी पड़ा है। आप अपने घर में रेगुलर सामान बना मंगाते हो, जो घर में पड़ा है उसको इस्तेमाल करके अपनी डाइट पूरी करोगे तो वो सस्ता हुआ ना। हॉस्टल लाइफ में बोलते हैं जो हॉस्टल के मेस में मिल रहा है जो रेगुलर बेसिस पे, उसमें अगर आपको नॉलेज है कि ये ज़्यादा खाओ वो कम खाओ, ये ज़्यादा खाओ, हो गया, पैसे नहीं लगे आपके तो बाहर पैसे खर्चा करने के। लोग बोलते हैं 5 रुपये की डाइट, वो भी नहीं, जरूरत ही नहीं है। तो बात ही क्या हुई, समझ रहे हो कि नहीं? एक बार और चलो, एक पेड सवाल और आया है, एक या दो देख लेते हैं किनका आया है। ओके ऑल राइट, अबॉर्शन पिल, नीतीश शर्मा जी, सर अबॉर्शन पिल साल में कितनी बार इंजीरियस है? ड्यू टू सम रीजन वी हैव डिस्कवर्ड दैट इमरजेंसी पिल इज हैज नॉट वर्कड सेकेंड टाइम इन 4 मंथ। नहीं देखिए, अबॉर्शन पिल इज नॉट द बेस्ट ऑप्शन क्वाइट फ्रैंकली। अबॉर्शन पिल या MTP किट जो आती है, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, उससे बहुत रिस्क होता है और कायदे से वो नहीं करना चाहिए, ठीक है? ब्लीडिंग का रिस्क होता है, लंबे समय ब्लीडिंग हो सकती है, हीमोग्लोबिन लो हो सकता है, फीमेल के शरीर के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। अगर अननीडेड प्रेगनेंसी हो गई है तो ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है आप गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाके DNC करा लो, डायलिटेशन एंड क्यूरेटाज, राइट, सक्शन इवैक्यूएशन जो भी आपका हो उस एज में, वो इजी होता है, वो 1-2 दिन का काम होता है, इजीली आपका इवैक्यूएशन हो जाता है, फिर आपके 4-5 दिन की ब्लीडिंग जैसे महीना आता है वैसे होता है और यू आर बैक टू पवेलियन, राइट? सो दैट इज ईजी, दैट इज लिटिल सेफ। इंस्टेड की अगर एक बार आपको MTP वाली मेडिकल ट्रांसफर जो वाली दवाई दे दी, एबॉर्शन वाली पिल्स, उससे लंबे समय ब्लीडिंग होती रहेगी, कितनी ज़्यादा, कभी कभी बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग प्रॉब्लम हो सकती है। सो सोचो, गलती मत करो, ठीक है? ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रिक्स ऑन वे, आई फील डिजी लिटिल बिट एंड स्लीपी आफ्टर ईटिंग। ओके, डिजी ये कार्बोहाइड्रेट ओवरलोड इंसुलिन स्पाइक का साइन है। अगर आपको स्लीपीनेस आ रही है, डिजीनेस इज अ डिफरेंट थिंग। डिजी का मतलब होता है मैं जागना चाहता हूँ लेकिन मैं जाग नहीं सकता, मुझे खड़े खड़े ऐसे हो रहा है कि, ये स्लीपीनेस है। डिजीनेस मतलब चक्कर आया, मैं गिरने वाला हूँ, क्या हुआ, मैं गिर रहा, ये क्या हुआ। सो ये डिजीनेस है। सो यू फील डिजी और यू फील स्लीपी। इफ यू फील स्लीपी इट्स नॉर्मल, इफ यू फील डिजी यू नीड अ हेल्थ चेकअप, ठीक है? डिजीनेस नीड्स अ हेल्थ चेकअप, स्लीपीनेस डज नॉट। सो आप अगर डिजी फील करते हो तो आप जाके हेल्थ चेकअप कराओ डॉक्टर से, हेड टू टो चेकअप के बाद, एक जनरल एग्जामिनेशन के बाद आपका होगा ब्लड प्रेशर, शुगर, फिर आएगा बात कि भाई हाँ कौन कौन से हेल्थ चेकअप टेस्ट की जरूरत है, थायराइड, किडनी फंक्शन, CBC LFT, हीमोग्लोबिन, राइट, आप पानी कितना पीते हो, डाइट कितनी लेते हो, सब असेस करना जरूरी होता है। दैट्स व्हाई हेल्थ चेकअप इज इंपॉर्टेंट। अब भाई ये बोलोगे सर कोई करता तो है नहीं, कोई डॉक्टर इतना टाइम नहीं देता, इसमें मेरी गलती नहीं है, इसमें मेरी गलती नहीं है कि डॉक्टर टाइम नहीं देता आपको, देना चाहिए, कायदा ये है,
ठीक है हाँ ओके सॉरी ठीक है दोस्तों, हो चुके हैं सवाल, 10 सवाल 10 जवाब और हम चलते हैं। और हर सिमरन जी ने एक सवाल पूछा है, एक सवाल का जवाब और दे देते हैं। काहे काहे अर्थ, कैन यू प्लीज क्लियर, हर एक सेल में ए भगवान माइटोकॉन्ड्रिया फिर आ गया घूम फिर के माइटोकॉन्ड्रिया है ओके ठीक है, बट वर्किंग ऑर्गन्स लाइक हार्ट मसल स्पर्म में ज्यादा सेल है, नहीं ज्यादा सेल नहीं है, ज्यादा सेल के अंदर ज्यादा न्यूक्लिया है, ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया है, एक सेल में बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया है भरे है, तो सेल बहुत सारे है तब तो टैब माइक्रोकॉन्ड्रिया, भैया क्या लिख रहे हो, आधा आपका सवाल चला गया नीचे, बहुत सारे माइट्रो मतलब क्या पूछना चाह रहे हो, ये गलत हो गया सवाल, आपको ना पैराग्राफ लिख के देना पड़ेगा अलग से एनीवेज ये सवाल आपका समझ में नहीं आया, देखो बहुत सिंपल है, सेल प्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म में हर सेल में माइटोकॉन्ड्रिया होता है और ऑलमोस्ट और हर सेल माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है, एक और पेट सवाल आया लग रहा है, आया क्या अरे नदीम जमादार नदीम जी ने 200 रुपीज़ डोनेशन दिए हैं, थैंक यू सो मच, 100 रुपीज़ डोनेट करे थे किसी ने, उसका नाम हट गया बट कोई बात नहीं। ट्रिक्स ऑन द वे, ऑल रिपोर्ट्स आर नॉर्मल, जस्ट बिलिरुबिन इज 0.2.0। बिलिरुबिन 2 होने का मतलब है या तो आपकी बॉडी में लिवर के फ्लो, लिवर के अंदर आने जाने वाली जो जो नलियां हैं बिलिरुबिन लेके जाने वाली, उनमें कहीं ब्लॉकेज हो रहा है इसलिए बिलिरुबिन 2 है। देखिए डायरेक्ट बढ़ा है कि इनडायरेक्ट बढ़ा है, एक लिवर के ऊपर स्ट्रेस हो सकता है, आपको एक गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट को मिलना चाहिए, वो थोड़े ज़्यादा आपको इस बारे में गाइड कर सकते हैं अगर वो चाहें, और लिवर के हेल्थ के लिए कुछ मेडिकेशन दे सकते हैं, इवैल्यूएशन कर सकते हैं, दैट इज़ व्हाट इज़ नीडेड, बट इट्स अनलाइकली कि उसके वजह से डिजीनेस होगा अनलेस एंड अंटिल लिवर फेल हो रहा हो और कोई टॉक्सिक सब्सटेंस जैसे अमोनिया आपके बॉडी में बढ़ रहा हो, वरना अमोनिया बढ़ता है तो स्लीप कम, पहले नींद कम आती है, दिक्कतें आती हैं। तो एक बार फिर यहाँ पे हेल्थ चेकअप की बात आई, राइट, हाँ जरूर आपने हेल्थ टेस्ट करा लिया, हेल्थ चेकअप करा लिया लैब से, पर लैब वाले को आप कोई मतलब नहीं, आपको क्या हो रहा है, लैब वाले को सिर्फ आपके पैसे चाहिए और पैसे दे दो, टेस्ट करा लो, टेस्ट की रिपोर्ट ले लो, लेकिन एक डॉक्टर को पता होता है कि हाँ आपको क्या दिक्कत हो रही है, मुझे कौन से टेस्ट से क्या इंटरप्रिटेशन करना है, इंटरप्रिटेशन इज अ बिग थिंग, सो गो टू अ डॉक्टर, गो टू अ गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट, राइट। नदीम जी के सवाल के लिए हम रुकेंगे, नदीम जी कोई सवाल है आपका तो लिख दीजिए, 3 मिनट और वेट करेंगे, 30 मिनट से ज़्यादा वीडियो हम नहीं करना चाहते, तब तक के लिए हर सिमरन जी से रिक्वेस्ट है कि अपने इसके लिए एक बार हमसे ऑनलाइन कंसल्ट ही कर लें, उसमें अपना अपनी पूरी कहानी लिख दीजिएगा माइटोकॉन्ड्रिया की, फिर हम आपको समझाएंगे क्या करना है उसका, ठीक है। और बीच में एक आधा रैंडम सवाल ले लेते हैं, राइट, नेक्स्ट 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 है क्या ये, यू नीड जीसस, ये क्या चल रहा है नीचे, यू नीड जीसस, ये क्या है, काबी जी डू यू शिट इन द रिवर और यू शिट इन द स्ट्रीट, क्या हो रहा है हमारे चैट में, ये क्या चल रहा है, इज दिस इन चाइनीज, ये चाइनीज कहां से आ गया भैया, लीगो लेटिनो हीट, सो व्हाट डू यू वांट, यू वांट इट इन इंग्लिश, दिस इज इन हिंदी, हिंदी एंड इंग्लिश, इफ अ पर्सन आस्क्स द क्वेश्चन इन इंग्लिश वी विल आंसर इन इंग्लिश, राइट, की हो रही है भाई, हे भगवान, वेलकम टू किवीवी मार्ट, इसको क्या वो बना दिया, लाइव चैट सेक्शन है, ऐसे क्यों करते हो यार तुम लोग, ए यार, स्किन पे सोखापन, सोखापन मतलब वही ड्राई स्किन वाला है, ड्राई स्किन के ऊपर वीडियो है हमारी दोस्त, वो देखिए जाके, पेनिस एनलार्जमेंट के ऊपर कितने सवाल आते हैं, वीडियो बनाते हैं आज, चलो बनाएंगे, कहाँ बनाएंगे, छोटे वाले चैनल पे, FAQ वाले पे बनाएंगे, है यहाँ पे पेनिस एनलार्ज नहीं करेंगे, वहाँ करते हैं। सर पेरिनियल राफे स्वेलिंग हेल्प, देखो ये अच्छा ऐसे हाय डाल दिया उन्होंने, जगमीत सिंह जी की हमें देखो अच्छा तरीका है, एनीवेज पेरिनियल राफे स्वेलिंग, इसके लिए तो आपको यूरोलॉजिस्ट से देखना पड़ेगा और स्वेलिंग क्यों है वो देखना पड़ेगा, और इसके लिए डायग्नोसिस भी वही बताएंगे कैसे कर रहा है,
30 मिनट होने लगे हैं, एक सवाल आ गया सन्नी कुमार जी का, सर सर्दी हो गया क्या करूं, लिवोसिट्रिजिन ले लूं क्या? ले लो लिवोसिट्रिजिन, रात को सोते समय ले लीजिए 3 से 5 दिन के लिए। याद रखिए वो 3 से 5 दिन के बाद ही इफेक्ट करती है, इतनी जल्दी इफेक्ट नहीं करती, और सर्दी अपना पूरा साइकिल करके जाएगी एक हफ्ते का कम से कम। और उसके साथ आपको पानी ज़्यादा पीना है, रेस्ट लेना है और भाप लेना है, और अगर गला भी ख़राब है तो बीटाडीन गार्गल भी कर सकते हो। नवल डिस्प्लेसमेंट आईबीएस सॉल्यूशन जी ने भी डोनेशन किया है। सब डोनेट इतना लेट क्यों कर रहे हो? मतलब ऐसा हम लोगों को मतलब ये कर रहे हो कि सर एक थोड़ा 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 पैसा देते जाते हैं आप, रुको यहीं पे रुको, ऐसे थोड़ी होता है यार, है ऐसा क्या होता है, ये क्या होता है? अब देखो जब पैसे देते सवाल ही डाले, सवाल रुक सवाल के रुकना पड़ेगा, ऐसे कैसे चल रहा है यार। एनी वेज चलो 30 मिनट्स हो गए हैं, क्या करूँ, एक काम करो दोस्तों, जो लोग हमें और ज़्यादा लाइव देखना चाहते हैं, अभी ऐसा करता हूँ कि लाइव बंद करता हूँ, मैं FAQ चैनल पे लाइव आता हूँ और इन सवालों के जवाब, एक एक सवाल के जवाब मैं देता हूँ, और साथ में आफ्टर द जवाब आपका जो सवाल होंगे वहाँ जो लोग आएंगे उनके भी एक दो सवालों के जवाब दे दूंगा, ठीक है? ऑल राइट, थैंक यू सो मच फॉर दिस अदर थिंग्स एंड डोनेशंस एंड ऑल द सपोर्ट विच यू गिव मी।